अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल चाल है। आज हम आए हुए हैं दोबारा शाहपुर मंडी लाहौर। बहुत प्यारे जानवर हैं माशाल्लाह। आज खूबसूरत जानवर आए हुए हैं शाहपुर मंडी में। ये देख सकते हैं आप, दोंदे जानवर है मगर ये बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है अभी तो इनकी। ये देख सकते हैं आप लोग। और ये मियाँ कैटल फार्म पे और भी जानवर आ गए हैं माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत नुकरे बच्चे। ये 60 लाख की जोड़ी डिमांड की थी इन्होंने, ये दोनों वाइट वाले जो हैं। और ये 30 लाख रुपए की जोड़ी सेल हुई है आज माशाल्लाह। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा जानवर आया हुआ आज मंडी में, खूबसूरत जानवर। अब ब्लैक प्रिंट में भी आए हुए हैं, प्योर नुकरे भी खड़े हैं, पांडा प्रिंट खड़ा है, साई वाली बच्चे खड़े हैं, खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह। ये बहुत प्यारा बच्चा है, खूबसूरत। मस्तियाँ मस्तियाँ, ये मोहब्बत वाली मस्तियाँ हैं भाई। ये देखें व्यूवर्स, साई वाली नस्ल का बच्चा माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बच्चा है। ये पूरी गुलाइयों में है, पूरी बनावट है जिस्म की इसकी। 2 दांत ये बच्चा है। 10 लाख रुपए इसकी डिमांड कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिमांड है। अभी तक कस्टमर इतना ज़्यादा आया नहीं है शाहपुर मंडी में। अभी मंडी में इतना कोई ज़्यादा जानवर भी नहीं है और ना ही कस्टमर है। इंशाल्लाह उम्मीद है थोड़े दिनों तक रौनकें लग जाएंगी दोबारा लाहौर मंडी में इंशाल्लाह। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बच्चा है ये बच्चा, मुझे बहुत पसंद आया माशाल्लाह से। बहुत प्यारा बच्चा है। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बच्चा है। चीने कलर चोलिस्तानी ये बच्चा है माशाल्लाह, पूरी गुलाइयों का बच्चा है माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत बच्चा है। 2 दांत ये बच्चा है। शाहपुर मंडी लाहौर में इस टाइम खड़ा है। साई वाली नस्ल में प्योर साई वाली बच्चा है। 3.5 लाख रुपए डिमांड की है। 2.20 लगाया है, 2.25 लगाया है, 2.30 लगाया है, 2.32 भी लगा दिया मगर भाई ने नहीं दिया माशाल्लाह। खूबसूरत बच्चा है ये भाई, हमारे दोबारा वापस आ गए। हाँ जी जनाब, कितने का देता जी वो कितने का गया? 3 का गया। तो ये कितने का देना है यार? 3 मेरी खरीद है यार। बॉस हमने इसका 2.32 लगाया है उस्मान, 2.32 लगा दिया है भाई। 3 पे फंसा हुआ है। 3.5 पे फंसे हुए यार। मर्जी है बॉस, बाकी बच्चा बहुत प्यारा है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। आप कहते पे ना मुंडा देंदा फर्क है, लेकिन फर्क है भी बात नहीं है, कोई शक नहीं है। फर्क ही है वो बच्चा दे है, वो फर्क है। 2.32 लगाया इस बच्चे का। 2 दांत बच्चा है, साई वाली नस्ल में, खूबसूरत बच्चा है। बस टैग नहीं लगा हुआ इस बच्चे को, अभी आया है क्योंकि देखें इन सारों को लगा हुआ है टैग, इस बच्चे को बस टैग नहीं लगा हुआ। और इस टाइम ये हम लोग खड़े हैं फार्म पे। देखें माशाल्लाह से ब्लैक बच्चों की जोड़ी खड़ी है, बहुत खूबसूरत जोड़ी खड़ी है। ये देखें, आज आप देख सकते हैं शाहपुर मंडी लाहौर में माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जानवर आया हुआ है, बहुत खूबसूरत। और कैमल कलर में ये बच्चा है, 2 दांत बच्चा है। अभी इसकी डिमांड नहीं हमने पूछी, इंशाल्लाह मैं अभी आपको इसकी डिमांड भी पूछ के बताऊँगा माशाल्लाह। पूरी गुलाइयों में बच्चा है। और ये एक ब्लैक की जोड़ी भी साथ खड़ी है इसके। 10 लाख रुपये डिमांड कर रहे हैं इस जोड़ी की। अभी मंडी के थोड़े से रेट्स आई हैं, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आने वाले और 5-10 दिनों तक रेट थोड़े से कंट्रोल में आएंगे और माल भी थोड़ा ज़्यादा आ जाएगा शाहपुर मंडी में। तो फिर ज़रा सौदेबाजी करेंगे और मज़ा भी आएगा सौदा लेने का करके। हम मिलेंगे आपको इंशाल्लाह कल के नए व्लॉग के साथ। और आज का हम ये व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी आ सके आपको। बहुत शुक्रिया।